किचन का असली विलेन कोई चाकू नहीं बल्कि प्याज है। प्याज को लोग सिर्फ रुलाने वाला समझते हैं, लेकिन वही प्याज आपके गले की सबसे महंगी दवाई है। इसके लिए बस एक प्याज को छीलकर कांटे वाली चम्मच की मदद से गैस पर हल्की धीमी आंच पर अच्छे से भून लीजिए। जब यह सुनहरा हो जाए तब इसको खलबट्टे में डालकर खुरदरा कूट लीजिए और फिर इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब सुबह या रात को एक एक चम्मच चाटना शुरू कर दीजिए। यह आपके गले की खराश, खांसी, जुकाम, बलगम जैसी दिक्कतें कुछ ही दिनों में ऐसे गायब कर देगा जैसे कभी था ही नहीं। प्याज का यह तगड़ा कॉम्बिनेशन आपकी सेहत के लिए किसी आयुर्वेदिक दवा से कम नहीं, तो इसे जरूर ट्राई